दुबई में एसी का आउटडोर से इंडोर के लिए पाइपिंग कैसे कंसील्ड होता है। यहाँ पे देखिए कंसील्ड होता है, ये पूरा कंसील्ड इधर आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे जितना काम होएगा वो पूरा कंसील्ड ही करना पड़ेगा। ये देखिए ये ऊपर से सीधा इंडोर में ये कंसील्ड करेगा पूरा जगह में, देख सकते हैं। ये जितना एसी इधर आपको देखने को मिलेगा कंसील्ड ही करना पड़ेगा। नए जितने आदमी आएंगे उसको मालूम होना चाहिए